हे गाइस, वेलकम टू अनदर वीडियो ऑफ एयरसॉफ्ट गन इंडिया। और जैसा कि आपने देख लिया है, हमारे वेबसाइट पे बहुत ही अमेजिंग ऑफर्स आने स्टार्ट हो गए हैं। सो वी हैव गॉट एन कॉम्बो ऑफर। ये ऑफर जो है वेबसाइट पे जो प्राइस है उससे कम है। अगर आप ये दोनों गन एक साथ लेंगे तो आपको एक्सेसरीज भी फ्री मिलेंगी, CO2 भी फ्री मिलेगा और आपको बहुत सारा डिस्काउंट मिलेगा। मैं आपका टाइम बहुत ज़्यादा लूँगा नहीं, क्योंकि इन सब के बारे में अलग से मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है जहाँ पे कि आप इन दोनों के फीचर्स देख सकते हैं, सब कुछ चेक कर सकते हैं। बट फिर भी बेसिक बात बता दूंगा, इस कॉम्बो ऑफर में आपको मिलने वाला है डेजर्ट अटैक स्पेशल एडिशन। दिस इज़ अ पैलेट वन और ये बहुत ही अमेजिंग है, गैमो के द्वारा बनाया गया है। Look at the design and everything. This is one amazing gun. It looks very nice. It comes with this gun box. बहुत ज़्यादा heavy gun box तो नहीं है, but this is a good one. एक बिना किसी gun box के साथ वाली गन काफ़ी अच्छी है। दूसरा है ये पिस्टल C96। दिस इज़ ऑल्सो एन अमेजिंग गन। आप चेक करिए, इट लुक्स लिट, बहुत ही अमेजिंग है। जिन लोगों ने भगत सिंह की मूवी देखी है या पुरानी मूवीज़ देखी हैं, उस ज़माने की गन है, बहुत ही अमेजिंग है। 1895 के डिज़ाइन की गन है। इसको माउज़र भी कहते हैं, ठीक है। माउज़र को कन्वर्ट करके इन्होंने बना, इट इज़ बहुत से लोग उसको माउज़र बोलते हैं ऑल्दो, बट ये माउज़र है नहीं, बट इसको लोग माउज़र बोलते हैं। एंड इट इज़ एवरीथिंग दैट यू नीड। अगर आप उनमें से हो जो गन्स कलेक्ट करते हैं, जो एयर गन कलेक्ट करते हैं, यू कैन ऑलवेज गो फॉर दिस, क्योंकि बहुत ही अलग है, बहुत ही अच्छा डिज़ाइन है। आप देख सकते हो, बिल्कुल इनोवेटिव तरीके से बनाया गया है। एवरीथिंग अबाउट दिस गन इज़ अमेजिंग। सो इफ़ यू वांट, यू कैन जस्ट गो टू आवर वेबसाइट एयरसॉफ्ट गन इंडिया, वहाँ पे ऑर्डर कर लीजिए और वो आपको हमारे वेबसाइट पे मिल जाएगा। सो इफ़ यू आर प्लानिंग टू बाय दिस गन, जस्ट गो एंड डू इट। आप देख सकते हो, काफ़ी कूल एंड चाहिए और चेक करिए हमारे वेबसाइट पे airsoftgunindia.com। लिंक आपको हमारे वेबसाइट पे मिल जाएगा। वेबसाइट आपको पता है क्या है, airsoftgunindia.com, डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ पे क्लिक करके आप हमारे वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं, या फिर आप स्क्रीन पे दिए हुए नंबर पे कॉल करिए मंडे टू सैटरडे, या फिर जो कॉल बैक रिक्वेस्ट का कॉलम है उस पर जा करके आप हमसे जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। एंड येस, वी डिलीवर ऑल ओवर द कंट्री। सो जाइए एंड ऑर्डर करिए राइट नाउ। और हमारे वेबसाइट पे क्रेडिट कार्ड का भी ऑप्शन है। सो इफ़ यू वांट टू पे बाय क्रेडिट कार्ड, क्या करना है, जब आप ऑर्डर करेंगे उसके मेल में मेंशन कर दीजिए दैट यू नीड टू पे बाय क्रेडिट कार्ड। हम आपको पेमेंट लिंक भेज देंगे। एंड येस गाइस, ये एयर गन है, इसके लिए लाइसेंस की रिक्वायरमेंट नहीं है, बट यू विल रिक्वायर टू प्रोवाइड अ ID प्रूफ। तो आपको ID प्रूफ देना पड़ेगा। तो जब भी आप ऑर्डर करते हैं, डोंट फॉरगेट टू सेंड योर ID प्रूफ, क्योंकि जिसका ID प्रूफ रिसीव नहीं होता है, हम उन्हें गन्स नहीं बेचते हैं। सो इस मौके का फ़ायदा उठाइए एंड गो एंड ऑर्डर इट राइट नाउ।